अगर आप दवा दुकान से दवाई खरीदते हैं तो सावधान हो जाइए। कहीं आप दवाई की जगह शराब तो नहीं पी रहे। और ये खासकर बिहार के लोगों के लिए है। अगर आप बिहार से हैं और दवा दुकान से कोई भी कफ सिरप की शीशी खरीदने गए हैं तो उसको अच्छे से 10 बार जांच लीजिएगा। जी हाँ, नहीं तो क्या पता घर में दवाई की जगह शराब लेकर आप चले आए और उसके बाद पुलिस जांच करने आए तो पता चले कि दवा नहीं, आपके घर में शराब आई है और आप सीधे जाएंगे जेल के भीतर। अगर आप सोच रहे हैं कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, तो उसके पीछे वजह है, क्योंकि बिहार में अब दवा की शीशी में शराब बेची जा रही है और दवा के नाम पर दारू का बड़ा कारोबार हो रहा है। आगे खबर में हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से दवा की जगह शराब बरामद किया गया है, वो भी करीब 16,000 शीशी में। जी हाँ, तो पूरी खबर आपको विस्तार से हम रिपोर्ट में बताएंगे आगे। मगर उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। दवा की जगह कहीं आप शराब तो लेकर घर नहीं आ रहे, ये कहने की वजह यह है कि पटना में उत्पाद विभाग की टीम ने छापा मारकर कफ सिरप की शीशियां बरामद की हैं, जिसमें अंग्रेजी शराब भरकर बेचा जा रहा था और धड़ल्ले से ये बिजनेस फल फूल रहा था। मद निषेध विभाग की टीम को गुप्त सूचना मिली, जिसके आधार पर छापा मारा गया और करीब 16,000 दवा की शीशी बरामद हुई है, जिसमें करीब 1,513 लीटर शराब भरकर शीशियों में बेचा जा रहा था और किसी को कानो कान इसकी खबर तक नहीं लगी। और अब उत्पाद विभाग की टीम ने शराब तस्करों को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से शराब की खेप बरामद की गई है। आपको बता दें कि शराब तस्कर रोशन कोऑपरेटिव सोसाइटी में किराए के मकान में रहते थे और वहीं गोदाम से शराब भरी कफ सिरप की बोतलों को बरामद किया गया है, जिसे देखकर पुलिस भी अब हैरान हो चुके हैं। जी हां, मद्य निषेध विभाग की टीम को गुप्त जानकारी मिली थी कि किराए के मकान में रहकर शराब तस्कर शराब को शीशी में भर रहे हैं और उसके बाद उसे बेचा जा रहा है, जिसके बाद मद्य निषेध की टीम मकान पर पहुंचती है और वहां जाकर छापा मारती है, जिसके बाद 15,130 सीसी को 1,513 लीटर उसमें शराब भरी हुई थी, जिसको अब बरामद कर लिया गया है। और मद्य निषेध विभाग की टीम के द्वारा पूरे मकान को सील कर जांच पड़ताल आगे किया जा रहा है। वहां आसपास के लोगों से पूछताछ भी की जा रही है और ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि इस टीम का गैंग और कहां-कहां सक्रिय है और कैसे-कैसे इस बिजनेस को आगे बढ़ाया जा रहा था और कौन-कौन से लोग उस घर में आते थे या फिर बड़े लोगों का भी आना जाना होता था। कार्रवाई के दौरान तस्कर की पहचान पटना निवासी के रूप में हुई है। पटना के ही कदम कुआं में सुरेश प्रसाद नामक युवक रहा करता था और वो कहीं और किराए के मकान लेकर ये तस्करी किया करता था। मद्य निषेध की टीम ने छानबीन किया तो ये भी जानकारी हाथ लगी है कि 100 ml की शीशी में शराब भरकर उसको 200 रुपए में बेचा जाता था और लोग उसे खरीदते भी थे, जिसकी खुफिया जानकारी उत्पाद विभाग के सहायक आयुक्त किशोर कुमार साह को मिली है, जिसमें कहा गया कि कफ सिरप की शीशी में अंग्रेजी शराब भरकर उसकी तस्करी हो रही है। जिसके बाद निरीक्षक दुर्गेश कुमार की टीम ने रोशन कोऑपरेटिव सोसाइटी के एक मकान में छापा मारा और वहां से कोरकोफ की सी नाम की एक कफ सिरप की 15,130 शीशी बरामद हुई, जिसमें अंग्रेजी शराब भरी हुई मिली है। साथ ही किराए पर मकान को लेकर धंधा करने वाले सुरेश प्रसाद को भी उत्पाद विभाग की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है और मामले की आगे जांच पड़ताल की जा रही है। साथ ही मकान मालिक के बारे में भी पता लगाया जा रहा है, वो कहाँ रहता है और अभी कहाँ छुपकर बैठा है और उसको भी गिरफ्तार करके पूछताछ की जाएगी कि उसको पता था कि उसके मकान में ऐसे गिरोह बैठे हुए हैं, वहां से शराब की तस्करी होती है या फिर वो इस बात से अनजान थे। इस बात की पुलिस पहले पता लगाएगी और उसके बाद इस पर आगे कार्रवाई की जाएगी। थाना प्रभारी ने बताया है कि पूछताछ में बाकी गिरोह के लोगों के बारे में भी जानकारी इकट्ठा की जा रही है ताकि उनको भी गिरफ्तार किया जा सके, क्योंकि अगर ये पटना में ऐसे धंधे को लोग अंजाम दे रहे हैं तो फिर बाकी और जगह पर भी बिहार में इसी तरीके से इस धंधा को आगे बढ़ाया जा रहा होगा, ऐसा पुलिस का कहना है। जिसको देखते हुए उत्पाद विभाग की टीम अब कार्रवाई करते हुए कई जगह पर छापेमारी भी कर रही है और शराब बरामद किया जा रहा है। बाकी अब उस मामले में आगे कोई भी अपडेट आती है तो हम आपको जरूर बताएंगे। तब तक आप अपनी राय बिहार में शराब बंदी के बावजूद भी जिस तरीके से शराब तस्करी को लेकर मामले बढ़ते जा रहे हैं, कभी ट्रक में, कभी पुलिस के वैन में भी कई बार शराब मिलती है, तो कभी लोग बड़े बड़े ट्रक के टायर में शराब छुपा कर ले जा रहे होते हैं, तो कभी एम्बुलेंस में
हर जगह से शराब बरामद किए जा रहे हैं और अब तो दवा की शीशी भी बरामद की गई है जिसमें शराब भरकर लोगों को बेचा जा रहा था और लोगों को शक भी नहीं होगा क्योंकि दवा के साथ शायद ही कोई खिलवाड़ करता है। लेकिन ये बिहार है, यहाँ जब से शराबबंदी हुई है तभी से शराब को लेकर लोग मजाक बना रहे हैं। कभी एम्बुलेंस में, कभी पुलिस की गाड़ी में, तो कभी मुर्गे की वैन में भी शराब मिल जाता है। लेकिन इस बार दवा की शीशी से जब शराब बरामद हुआ है तो पुलिस अब इसकी अच्छे से जांच कर रही है कि और भी कहां-कहां ऐसे गिरोह बिहार में सक्रिय हुए हैं। बाकी इस मामले में जो भी अपडेट आएगी आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। आप ऐसे मामलों को लेकर अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। धन्यवाद।